अरे भाई रे भाई, ये जादुई नदी है। इसके ऊपर से कोई चोर गाड़ी लेके जाता है तो ये उसे जला के राख कर देती है। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी चोर की है। ये लग रही है, लेकिन देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसका तो जला के पापड़ बना दिया।